सभी को जय श्री राम। वेलकम बैक टू माय चैनल। काफ़ी दिनों के बाद हम लोग वापस आए हैं और फिर एक बार शुरुआत करेंगे यूपी से। यूपी से हम लोग निकले मेरे घर से। अभी 2 जगह का ट्रिप है, एक वाराणसी का है और एक अयोध्या का है। बाहर रोड निकले, ठंडी का टाइम है, काफ़ी ठंडी है, बहुत मज़ा आ रहा है। और साथ में मेरे आप देख सकते हैं रोशन भाई हॉलीडे लेके आए ले। हाँ, और ये मुन्ना भाई और ये अनिरुद्ध भाई। जय श्री राम। जय श्री राम। 2 बाइक है। घर से आई गेस 73 किलोमीटर आ चुके हैं। बहुत ही प्यारा हाईवे है। आगे का अपडेट देते रहेंगे हम लोग। देखो क्रेटा, हमारी क्रेटा नहीं लाए तो सब क्रेटा दिखा के चला रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। कितना 60 किलोमीटर बाकी है खाली, बस 60 किलोमीटर के बाद मिलते हैं। जय श्री राम। और अभी एकदम तुरंत ब्लॉग के स्टार्टिंग वीडियो में अनिरुद्ध भाई को मैं बता रहा हूँ कि अपन काशी से जाएंगे अयोध्या, और अब आप बोल रहे भाई कि हमने मेरे को बताया ही नहीं। नहीं तो नहीं आते थे। अरे यार मैं बैग और कुछ नहीं लाया, मुझको लगा कि बनारस हम लोग घर पे जाएंगे। ठीक है ना, क्या दिक्कत है भाई? क्या बात है आप भाई? उन सब वो है ना, क्या बोलते हैं, क्या आदमी है भाई? एडवेंचरर। हाँ, चलो ये ठीक तो है ना, धोखा हो गया मेरे साथ। चलो देखा जाएगा आगे का। हाँ, और ये चाय ब्रेक लेते हुए बैग उठा के तो रख दो, बैग दो। बस 73 किलोमीटर 74 किलोमीटर आए। इस पे रख दो बैग को। चाय ब्रेक और समोसा हेलमेट ब्रेक। वाला रख देता हूँ। और ड्राइवर चेंज हो चुका है, अब गाड़ी रोशन चलाएगा। दोनों चाय और समोसा खा लिया हम लोग। नाउ विल गो, आगे का सफ़र तय करेंगे। देखते हैं, चलो। जय श्री राम। और बस 10 किलोमीटर रह गए। वाराणसी में हम लोग घुस चुके हैं और आगे का नज़ारा दिखाऊंगा। और बनारस का ये है नदी, तो बोल नहीं सकते लेकिन नाम दिखा रहा है वरुणा नदी। गटर लाइन है, पहुँचे तो है। चलो देखते हैं। जस्ट अभी आई गेस 3-4 किलोमीटर है काशी विश्वनाथ जी का। पहुँचेंगे, आगे का अपडेट लेंगे हम लोगों से, मतलब देंगे आपको ऐसा। ठीक है बाबा, गाड़ी इधर भाई बेकार चलाते। नंदी की तरफ आ तो गए हम, जा रहे सीधा आगे। आगे 1 या 2 किलोमीटर बाकी है। काशी संगठन का प्रांत कार्यालय भी कहीं यहीं आसपास होना चाहिए। छोड़ेंगे, रास्ता तो अपने को ठीक से याद नहीं रहता है। चलो देखते हैं कितना आगे जाएंगे अब। और चाय वाय पी ले, क्योंकि काल भैरव जो। चलो लेफ्ट लो। और ये अपन गली में घुस रहे थे। हाँ, ट्रैफिक पर कटे। यहाँ से 1 किलोमीटर है, गाड़ी पार्किंग का इंतजाम करना पड़ेगा बाबा। एक बार फिर हम आ गए बनारस की उन गलियों में। देखो शाम का नज़ारा, ट्रैफिक और क्या सब। मणिकर्णिका द्वार, और वो आगे है मंदिर। और वो देखो ढांचा, ये गिराएंगे ना अपन लाला लोग। मंदिर के मुख्य द्वार पे है अभी अपन। मुख्य नहीं बोलेंगे इसको, गेट नंबर 4 है। अभी आएंगे अपन लोग दर्शन के लिए। यहाँ से फुल अभी पहला गाड़ी पार्क करेंगे, गंगा जी में नहाएंगे और फिर अपन आएंगे दर्शन के लिए। वैसे तो खास भीड़ लग नहीं रही है, दर्शन आराम से हो जाएगा। जाएंगे, चलो। और हम लोग पहुँच चुके हैं यहाँ पे। घूमना बैटरी गाड़ी पार्किंग करके अभी जा रहे हैं हम लोग। नहाएंगे वहाएंगे, उसके बाद दर्शन लिया जाएगा। देखते हैं अभी दर्शन का क्या सीन है। गर्दी तो है, देखा जाएगा। एक बार फिर मैं और रोशन
क्या बोलते हैं इसको, आध्यात्मिक दौर पे आ गए दशमेश घाट पे। आगे का नज़ारा दिखाऊं आप लोग को। फुकट खाने का रात का जुगाड़ हो रहा है हम लोग का। विशाल भंडारे का आयोजन है बाबा। और ये क्या ग्राउंड क्लियरेंस है दशमेश घाट रामनगर जी में हो जाए यही है भाई। और ये नहाने के बाद हम लोग जा रहे हैं 4 नंबर गेट के पास दर्शन के लिए। बहुत प्यारा नज़ारा, नहावा दिए चलते आगे का अपडेट देता हूँ। और ये दर्शन तो हुआ नहीं, हाँ अंदर के जो सेटिंग वाले लोग रहते वो छूके लोग गाली देने की हिसाब किताब है, हमको लाइन में लगा के अलग से और ये सब बोल के अटका दिया। उसको बिना दर्शन किए आए हम लोग, कोई दिक्कत नहीं, समझ जाएगा वो भी। इधर फोटोबाजी हो रही है गंगा द्वार। और ये हम लोग आ गए तो दशमेश घाट पे आरती कम बैक। रात हो गया था, फ़ोन डिस्चार्ज हो गया था, दर्शन वर्शन हुआ हम लोग का। संगठन के कार्यालय पे गए, विजिट किए, बनारस की गलियों में घूम रहे। ओमू भाई के पास आए तो अब जा रहे फुकट खाने के लिए किसी की शादी के निमंत्रण में। तो लालची तो है ही, लालची तो है। हाँ, चल रहे। हाँ, चलो आगे का अपडेट शादी में दिखा दो तुम लोग को। गली में इस तरह हम लोग गाड़ियाँ घुमा रहे बाबा, और मार। ये बनारस की गलियाँ गुरु देख सकते हैं। हो गई सुबह। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। जय श्री राम, जय हर हर महादेव। हर महादेव। तो गाइस गुड मॉर्निंग। इधर रुके। और चीख पे चीख का सिलसिला शुरू हो गया। यहाँ पे ये रोशन भाई है। रोशन भाई मेरे फ्रेंड्स को हाय बोलिए। आज का प्लान बताइए। आज यहाँ से निकलेंगे अभी कुछ ही समय में अयोध्या के लिए। बीच बीच में ठहरना है। 200 किलोमीटर के ऊपर है। 220 किलोमीटर का बाय रोड दिखा रहा भाई। सफ़र थोड़ा लंबा है लेकिन निकल मजा जाएगा। आएगा। ठंडी का है मौसम, कठिन परिश्रम है लेकिन करेंगे। करना तो है ही। हाँ मेरी जान, आगे का दिखाते। और निकल गए हम लोग अपने अयोध्या वाले रूट के लिए। 4 घंटा 17 मिनट 221 किलोमीटर। बीच बीच में वीडियो लेते रहेंगे। ये पीछे भाई लोग हैं, गाड़ी चला रहे हैं। 50-50 योगदान। चले अब मिलते हैं। कौन सा तो टावर बन रहा है शायद से, ये वॉच टावर है कि क्या है क्या मालूम। बनारस है ये, राइट है दोस्त। दूरदर्शन केंद्र है, दूरदर्शन केंद्र भाई। नजदीक का केंद्र नहीं, दूरदर्शन केंद्र। ये वापस ही हो रहा है, क्या बोलते हैं? वापिस चालू होएगा ना चैनल। वाह, सरकार ने है इनको मैच चोट के रख दिया, नहीं तो ये सब जो रखा है MTNL। हाँ ना। और दासे लोग बोलने वाले बीजेपी पे लेफ्ट है, लेफ्ट लेफ्ट। और ये है बनारस, प्यारी सी सिटी। क्या मुंबई और बैंगलोर से कम नहीं है, देख सकते हो। ये इतना अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, सब कुछ है। और ये बनारस से बाहर निकल ही रहे थे तो हमारे आराध्य बोलो भजन डाल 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 लेफ्ट।
अरे बोलो जय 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 बजरंग। अरे वाह वाह वाह, अगले अगले चाय भी है, सिगरेट भी है। देख लो भाई। और हनुमान जी के दर्शन हो गए, अब यहाँ से निकलेंगे। दुकानदार बैठा है मेरा नया धंधा चालू हो गया, नया धंधा। और ये धंधे का ये क्या बोलते, पहला कस्टमर है क्या? क्या चीज़ बोलना? बाद में ये अपलोड हुआ और बोला कि भाई ये मत डालिए, कट कर दे तो नहीं है। मैं पहले बोल रहा हूँ, अभी बोला है जो तू आ गया। और दर्शन हो गया हनुमान जी का। राम जी के पास जाने से पहले हनुमान जी का दर्शन। और अभी हम लोग आगे के लिए प्रस्थान कर रहे हैं। 205 किलोमीटर था समथिंग, 205 किलोमीटर था। अब देखते कितना हो चुका है। हाँ 203 किलोमीटर। चलो अपडेट मिलते रहेगा। जय श्री राम। 50 किलोमीटर के राइड के बाद अभी खाने के लिए रुके। भूख लग गया सुबह सुबह, तो रुके अपना ढाबा, अपना फैमिली ढाबा। तो जौनपुर के पास में आई गेस 20 किलोमीटर दूर है जौनपुर से। मौसम बहुत ही प्यारा है, सर्दी तो दबा के, और मज़ा आ रहा है। हो गया चाय नाश्ता खाना पीना सब कुछ। अब यहाँ से निकलेगा। 150 किलोमीटर है ना। यहाँ से कुछ मेरा कुछ ज़्यादा है भी हो गया है। रूट नहीं पा रहा है। चलो जय श्री राम। और अब अयोध्या यहाँ से 25 से 30 किलोमीटर दूर है। चाय ब्रेक के लिए रुक गए। रोशन और मुन्ना ये लोग ने आई गेस 80 किलोमीटर गाड़ी चलाया रहेगा। वो बहुत फोर्स करने के बाद चलाया है। ठीक है। अरे मतलब हम लोग 200 किलोमीटर में से 20 किलोमीटर ये लोग ठीक है। चलाए। चलो। और ये राम जन्मभूमि 3 किलोमीटर दूर बस। और ये देखो एंट्रेंस के यहाँ पे पहुँच गए हम लोग। काफ़ी प्यारा व्यू है, बाकी व्यू जो दिखा ही नहीं। अभी पहले हम लोग जाएंगे, नहाएंगे वहाएंगे, फिर आएंगे। मज़ा आ रहा है। सागर मुंबई वाला। अरे उड़ीपी तो ये इधर। चलो हाँ, उड़ीपी एक्सप्रेस इधर भी है, बनारस में भी है, मुंबई में भी, हर जगह है। ट्रैफिक कर दी है भाई, देखते हैं अभी क्या होता है। और फिर हम लोग आ गए एक बार फिर लता मंगेशकर चौक पे। ये देखिए वाव। और जा रहे अभी सरयू किनारे जाएंगे। हनुमान जी की प्रतिमा देखिए, बहुत अलग अलग जगह से लोग आते हैं। देखिए यहाँ से हम लोग लास्ट टाइम आए थे सीधा सीधा जा रहे हैं अंदर। इधर अंदर ले ले, हाँ अंदर लेना, हाँ लेना। हेलमेट लेके चलो ना यार, तुम लोग आलसी गांड के सब साले। को भी संभाल लेगा वो। और गाड़ी यहीं पे रुका के अब हम लोग चल रहे। किधर जा रहे भाई? नहाने नदी। किधर जा रहे बैटरी? सरयू नदी, सरयू नदी। स्त्री तो हुआ नहीं। चूतिया बना बना के लेके आ गया इधर तक। 5 किलोमीटर अंदर तो बहुत रहेगा स्त्री, बहुत रहेगा स्त्री वाला। इतना सारा है कि भाई खुद ही एक भी दुकान दिखा खोल के नहीं। डाल दिया उधर सबको। नहीं था उधर, लेकिन वो आया नहीं, इतना पैसा कमा लिया है। उसका भी फिक्स टाइमिंग है, आराम से आएगा वो 4-5 बजे। अभी जा रहे हैं हम लोग। बहुत प्यारा नज़ारा है। चलो घाट किनारे जा रहे चल के। हेलीपैड है, दिखाया हूँ हम लोगों सब पहले भी, वापिस देख लो क्या। चलो आ गए सरयू किनारे, आ गए सरयू किनारे। अब नहाएंगे आएंगे, फिर दर्शन के लिए जाएंगे। जय श्री माँ सरयू। और सरयू स्नान हो गया, जा रहे दर्शन के लिए। दर्शन वर्शन करेंगे, इसके बाद अपडेट देंगे क्या है क्या नहीं है। चलो जय श्री राम।
अब जाएंगे, पहला रामलला का दर्शन लेंगे, उसके बाद हनुमानगढ़ी, उसके बाद घर के लिए प्रस्थान करेंगे। क्या दूसरी बार हो जाएगा ये, बार बार एक ही वीडियो बताऊंगा तो तुम लोग भी ऐसा होएगा कि भाई कुछ नहीं तो सेम वीडियो डाल रहा है क्या भाई, सही बोल रहे हैं। हाँ। तो इसके लिए अभी अपन इधर स्टॉप करेंगे, फिर दर्शन वर्शन लेने के आने के बाद तुम लोगों को फिर मिलता हूँ। चलो, जय श्री राम। रोशन भाई, हाँ भाई। और सब दर्शन हो गया हम लोग का, अयोध्या का हो गया, हनुमानगढ़ी का हो गया, बहुत ही आराम से। और ये मुन्ना भाई चेंज कर रहा है, कांच लग गया, आप देख सकते हैं, जूम किया जाएगा यहाँ पे। कैमरामैन ने रंगे हाथों पकड़ लिया है और यहाँ पे खड़े रह हम लोग 2-4 फोटो खींच रहे। रोशन सिगरेट धूम्रपान कर दिया है। हाँ, चलो अब घर की ओर जाएंगे। ब्लॉग हमारा यहीं पे समाप्त होता है, रात का समय रहेगा, ध्यान से गाड़ी चलाना पड़ेगा। कल सुबह घर पे पहुँचेंगे, मतलब 5-6 घंटे में पहुँचेंगे। अभी कितना बज रहा है भाई? अभी बज रहा है 7:53, मतलब हम लोग को जाते हैं अभी कार सेवकपुरम जाएंगे, उसके बाद जाएंगे घर की ओर। तो ऑलमोस्ट 8:30 बजेगा, 8:30 बजे से 5 घंटा पकड़ लो, 5-6 घंटा, मतलब 9 से 9, 3 बजेगा आराम से। चलो, जय श्री राम। ए भाई जय श्री राम बोल। जय श्री राम भाई। ए बोल रे, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। बाय बाय। रात का टाइम, घर की ओर पहुंचने वाले, 4 से 5 किलोमीटर रहेगा। और जगह कोहरा ही कोहरा, टेम्परेचर बताने के काबिल नहीं। मैं तो मुझे लग रहा है साफ है ये, वहाँ से हम लोग कैसा है क्या बताऊँ, चीज़ सजेस्ट करूँगा। टेम्परेचर देखो 10 डिग्री। पहुँचता हूँ घर पे, फिर करते अपन बात। फॉग देख सकते हैं, बीच बीच में आ रहा है। और फाइनली 3 बज गए, और 3 बजे हम लोग घर पे पहुँचे। वहाँ से 10 बजे से निकले थे, काफ़ी मशक्क़त। रोशन भाई ने बहुत गाड़ी संभाला, मुन्ना भाई ने भी संभाला, खाना पीना खाए, आए आग सेके, और हमारा ब्लॉग यहीं ख़त्म होता है।